मासूम अदनान की दादी कैसर बानो अपने पोते की मौत से अभी तक संभल नहीं पाई है। कैसर बानो को अपना पोता इस तरह खो देने का गम भी है, गुस्सा भी है। कैसर बानो ने कहा कि जिस कंपनी ने कफ सिरप बनाया, जिन डॉक्टर्स ने उसे प्रेस्क्राइब किया, उनके घरों पर बुलडोजर चलना चाहिए। सर ये नहीं मालूम था कि जो बच्चे की जो माँ है वो दवाई के बदले में अपने बच्चों को अपने हाथों से जहर पिला रही है। जिन लोगों ने भी ये इस काम को अंजाम दिए हैं, सर मैं ये चाहती हूँ कि जैसे ये माएँ रो रही हैं, अभी तो ये 14 ही बच्चे हैं और भी ना जाने किस किस माओ के घर किस किस घर में ये दवाई ये जहर गया है मासूमों की जान लेने के लिए। मैं चाहती हूँ सर उनको सख्त सख्त उनके साथ कार्रवाई होना चाहिए। जो गाज आज हम पर गिरी है वो गाज उन पर भी गिरे, जब भी उनको दिल में जब ठेस लगी पहुंचेगी कि क्या होता है एक औलाद का दर्द, जब उनको समझ में आएगी सर उनकी भी सख्त सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। और मैं तो चाहती हूँ कि जैसे प्रशासन का तो नियम ही हो गया है ना कि कोई भी अगर कुछ है तो सीधे बुलडोजर पे आ रहे हैं, तो इनके घर पे क्यों नहीं बुलडोजर चल रहे हैं? इनके घर पे भी बुलडोजर चलने की मैं मांग करती हूँ। मैं दादी हूँ, मांग कर रही है सरकार से, प्रशासन से। कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप से मौतों का सिलसिला 1.5 महीने पहले शुरू हुआ था। सितंबर में 5 साल के कम उम्र के 6 बच्चों की मौत हो चुकी थी। इनमें से एक उसैद खान था जिसकी उम्र 3 साल 11 महीने थी। 10 अक्टूबर को उसका बर्थडे था, लेकिन इससे पहले उसैद खान कफ सिरप के कहर का शिकार हो गया। उसैद खान के पिता यासीन ऑटो चलाते हैं। बेटा बीमार हुआ तो इलाज के चक्कर में ऑटो के साथ साथ घर के जेवर भी बिक गए। पड़ोसियों से उधार भी लिया, लेकिन बेटे को बचा नहीं पाए। सर डायलिसिस के पहले तक तो वो बातचीत करा थोड़ा बहुत। क्या बोल रहा था? अब्बू घर ले चलो बोल रहा था बच्चा। डायलिसिस के पहले मेरे को घर लेके चलो, यहाँ मत रखो मेरे को। लेकिन जिस दिन पहला डायलिसिस हुआ उसके बाद नहीं उठ पाया, वो बेहोश ही रहा। इस इलाज में मेरे को समथिंग 3.5 लाख रुपए लग गया सर। कहाँ से लाए इतना पैसा आपके? सर मेरे पास ऑटो थी, वो भी बेच दिया मैंने। ऑटो बेच दिया आपने? जी, इलाज के दौरान। और थोड़े बहुत जेवर वगैरह थे वो बेचा, और थोड़े बहुत बाहर से मतलब मोहल्ले वालों से, दोस्तों भाई बंधुओं से थोड़ी सी मदद मांगी, उसमें मैंने इलाज करवाया बच्चे का। सर नॉर्मली फीवर आया हुआ था बच्चे को। कब? 25 अगस्त को। ठीक है। तो नॉर्मली था, थोड़ी बहुत दवाई गोली घर की है हमने। फिर उसके बाद हमने 31 तारीख को अमन सिद्दीकी डॉक्टर के यहाँ लेके गए फीवर दिखाने के लिए। तो उन्होंने गोली दवा सिरप वगैरह लिखा हमको। 1 हफ्ते की दवाई चली। तो ये सिरप भी था उसमें, ये कोल्ड ड्रिप सिरप भी था उसमें। ये सब चीज हमने यूज करे। उसके बाद उसको बुखार में तो आराम लग गया, लेकिन 2 दिन बाद उसको यूरिंग बंद हो गई, यूरिंग नहीं कर रहा था। फिर हमने उनको चेकअप कराया वहाँ ले जाके अमन सिद्दीकी के पास। तो उन्होंने चेक वगैरह किया, तो फिर बोले जिला हॉस्पिटल लेके जाओ, वहाँ पूरे चेकअप होंगे। वहाँ पर लड़के का ब्लड टेस्ट वगैरह हुआ, वहाँ पर उन्होंने क्लियर किया कि इसकी किडनी वर्क नहीं कर रही है। उसैद की मां ने कहा, उन्हें तो आज ऐसा लग रहा है कि मानो वो अपने बेटे को अपने हाथों से जहर पिला रही थी। उसैद की मां ने बेटे की मौत के दोषियों को सख्त सजा देने की मांग की। स्लो पॉइजन दिया गया है। हम खुद सोच नहीं पा रहे कि जिसको हम दवा समझ रहे हैं उसको जहर दे रहे थे, धीरे धीरे मौत की ओर धकेल रहे थे। मुझे तो ये एहसास हो रहा है जो गलत है उसे सजा मिलनी चाहिए। बस मैं तो विनती यही करती हूँ हाथ जोड़ के कि सजा मिलनी चाहिए, क्योंकि 1-2 की बात नहीं है, हमारे जैसे बहुत से माँ बाप हैं। जिन मासूम बच्चों की कोल्ड ड्रिंक सिरप की वजह से मौत हुई है, उनके परिवार वालों की बातें सुनकर दिल दहल जाता है। किसने बताया कि सिरप पीने के बाद बच्चा एक घूंट पानी भी नहीं पी सका। बच्चों को बचाने के लिए पिता ने ज़मीन गिरवी रखकर 4 लाख का कर्जा लिया, लेकिन पैसा किसी काम नहीं आया। किसी को डॉक्टर ने बताया कि सिरप पीने के बाद उनके बच्चे की दोनों किडनीज फेल हो गई हैं। इलाज के लिए पिता ने अपना ऑटो बेच दिया, पर जब बेटे की लाश हाथ में आई तो सब्र का बांध टूट गया। ऐसे कितने सारे केसेस हैं, कितनी सारी दर्द भरी कहानियां हैं। ये तो साफ है कि कफ सिरप बनाने वाली कंपनी ने हाइजीन का ध्यान नहीं रखा, गंदगी में मक्खी मच्छरों के बीच दवा के नाम पर जहर बनाया। जिस केमिकल के इस्तेमाल की लिमिट 0.1% से भी कम थी, उसको 500 गुना मात्रा
सिरप बनाने में यूज़ की गई, सिर्फ इसलिए कि यह केमिकल सस्ता होता है। जिसने भी ये पाप किया उसे कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। दवा बनाने में लापरवाही और लालच का ये खेल बंद होना चाहिए। कफ सिरप को जहर में तब्दील करने का ये कोई पहला केस नहीं है। 1972 में चेन्नई में दूषित सिरप की वजह से 14 बच्चों की मौत हुई थी। 1986 में मुंबई के जे हॉस्पिटल में दूषित ग्लाइसरीन के इस्तेमाल से 14 लोगों की मौत हुई थी। 2020 में जम्मू के उधमपुर में कफ सिरप के इस्तेमाल के बाद 12 बच्चों की मौत हुई थी। 2022 में गैम्बिया में हरियाणा की कंपनी में बनी दवा के कारण 70 बच्चों की मौत हुई थी। नोएडा की एक कंपनी में भी कफ सिरप में मिलावट मिली और उज़्बेकिस्तान में कई बच्चे मौत का शिकार हुए थे। सवाल है, क्या हमने इन हादसों से कुछ नहीं सीखा? इस बार न सिर्फ कंटेमिनेशन की गहन जांच होनी चाहिए, इस तरह के कफ सिरप बनाने वाली सभी कंपनियों के लिए नियम कानून फिर से रिवाइज किए जाने चाहिए और जिसकी जिम्मेदारी नियमों को इंप्लीमेंट कराने की है, उनकी अकाउंटेबिलिटी भी तय होनी चाहिए।